Hi Vishal, thank you so much for connecting with us on OTT Play. Thank you so much for having me here. So after a Bollywood debut with Mardani, you would now be doing an OTT series. Could you tell us a bit about why did you decide to do an OTT series now with Human? After Mardani's success, I really got some unexpected result after Mardani that I wasn't expecting that much that it will come that big. So what happened, I was not sure what should be my next step and should I tap for OTT platform right now, because I was little reluctant and I was not even aware about the growing stage of OTT platform. But because of lockdown, OTT got really great hype in India. But still I wasn't sure ki should I do OTT, should I do any web show or not. But my managers, they used to convince me a lot that they used to, I mean, tell me ke you are not aware about this the OTT thing, but Yes. it is actually growing and it is a big platform now, Vishal. So I also said no to 2 to 3 OTT platform ka script. Then finally I got call from Vipul sir's team and Mukesh Abra's team. They approached me for the show and they told me that you go and just read the script, do it only if you like it. Then I decided, yes, I'll go. I'll just read. I just read the script and I was connected to the script so well that I really loved Mangu, because he has a lot of variations, ups and downs, and he's in a roller coaster ride throughout the journey and throughout the 10 episodes. And I really loved that part, because in films, it is 2 hour film and you don't have, I mean, you don't get easily, I mean, those kind of roles which has, I mean, the proper journey and proper arc. I mean, it is not easy to get such kind of roles. But in OTT platform, you have 10 episodes and you can perform even better, and you can show the background of your character, and it gives you liberty not only to actors but also to the directors also. I mean, they get freedom to show, also to the writers, because they get freedom to write a lot and they can work on details. So and also when I asked that who else are on the board, so that time Shefali ma'am was also was locked for the show. Kirti Gulhari was locked for the show, and I got to know that Vipul sir is gonna direct the show. Then I thought कि भाई इससे अच्छा पैकेज आपको क्या मिलेगा, और वो भी हॉटस्टार पे, तो इससे अच्छा पैकेज कि मैं और क्या वेट करता. तो इट वाज आफ्टर रीडिंग द स्क्रिप्ट एंड आफ्टर नोइंग दोस बिग नेम्स इन्वॉल्व इन दिस प्रोजेक्ट, आई सेड यस, अ बिग यस. Okay, so from playing a villain to a victim, it's completely opposite. वाह, Mardani, नाइस human. वर्ड प्ले. हाँ, फ्रॉम So, विलन टू विक्टिम. या yeah, from villain to victim, how was that transition? Could you tell us a bit about that? Yes. So I was totally on the opposite side then, because in Sunny I am used to kill people and I mean do wrong things and bad things, I mean the girls and all. बट यहाँ पे सिचुएशन उल्टी हो गई है और यहाँ पे मैं विक्टिम हूँ. मुझे ऑपोजिट एंगल से सोचना पड़ा, मेरा थॉट प्रोसेस चेंज हो गया. और बट काफी सारी चीजें मैंने जो मर्दानी में सीखी थी वो मैंने यहाँ पे यूज की. डायलेक्ट एक्चुअली मैंने वहां पे मेरठ की लैंग्वेज बोली थी, बट यहाँ पे मैंने भोपाली एक्सेंट पकड़ा है. काफी लोगों को जिन्हें डिटेल में नॉलेज नहीं है उन्हें शायद सिमिलर लगे, बट इट इज आई मीन देर इज अ लॉट ऑफ डिफरेंस बिटवीन दीज टू लैंग्वेजेस. और विक्टिम प्ले करना, इट इज अ लॉट, आई मीन यू यू हैव टू वर्क इंटरनली. आपको अंदर से सोचना पड़ता है सारे एस्पेक्ट के बारे में कि आप कितने ज्यादा प्रेशर में हैं. और मोजिस सर ने ये कैरेक्टर को गिल्ट के साथ रिलेट किया था. उन्होंने कहा था कि दिस कैरेक्टर मंगो इज ड्रिवन बाय गिल्ट, तो यू हैव टू कीप गिल्ट इन एवरी फ्रेम. आपको कोई भी Guilt सिचुएशन को for आज what? I'm गिल्ट sorry. द
फॉर दैट टू यू हैव टू वॉच द शो बिकॉज मैं अभी आपको बता के स्पॉइलर भी नहीं देना चाहता और आपका वो एंटरटेनमेंट रुइन भी नहीं करना चाहता बट देर इज अ लॉट ऑफ गिल्ट इन दिस कैरेक्टर तो ये कैरेक्टर आफ्टर आई थिंक वन एपिसोड इट विल आई मीन गिल्ट शुरू हो जाएगा इस कैरेक्टर में और भी काफी सारे एस्पेक्ट जैसे कि शीर्षा सर जिन्होंने कैमरा डिपार्टमेंट पूरा जो डीओपी है हमारे शो के और इवन द आर्ट डिपार्टमेंट इन सारे लोगों ने एक ऐसा एटमॉस्फेयर और ऐसा ऐसा माहौल क्रिएट किया था सेट पे कि हमारे लिए हमारा काम काफी सारा आसान हो जाता है तो इट वॉज यस डिफिकल्ट बट बिकॉज ऑफ दोज वेपन्स इट बिकेम लिटिल ईजियर फॉर अस टू पोर्ट्रे दिस कैरेक्टर Okay, and I believe your character also has lot of layers to it. It has a dark side as well. And people may not sympathize with your character throughout the series, even though you play a victim. So what all did you have to learn and unlearn to get into the skin of the character? I had to undo Sunny totally from my inside because action bolte hi, I feel like, am I Sunny or am I Mangu? Who am I? So, uske baad, unlearn, you said it right, ke unlearn kaafi saari cheeze karni padti hai jab aap ek kirdaar se dusre kirdaar mein aate ho. And when your first film was Mardani, so Sunny was so intense, so dark, and I was so deeply connected with Sunny, ke mujhe usse bahar nikalne ke liye kaafi sara time lag gaya. Aur then Mangu. मंगू में जाने के लिए तो मुझे डायरेक्टर्स ने हेल्प की मुझे अपनी लैंग्वेज ने हेल्प की मुझे अपने कॉस्ट्यूम ने हेल्प की और जैसे कि मैंने कहा आर्ट डिपार्टमेंट एंड डीओपी सर एंड इवन मोजेस सर क्योंकि उन्होंने स्क्रिप्ट लिखी है तो मोजेस सर नोज द कैरेक्टर वेल एंड बेटर देन मी क्योंकि ही नोज द कोर ऑफ द कैरेक्टर ही हैज गिवन द बर्थ टू द कैरेक्टर तो उन्होंने मुझे काफी सारी चीजें समझाई And before every scene, he'll just come to you and just tell you कि विशाल इस सीन के पहले ये हुआ है वो हुआ है और वो इतने इमोशनल भी है ना और वो अपने सारे कैरेक्टर्स के साथ सोल से कनेक्टेड है तो आपको जब समझाते हैं इतना अच्छे से प्यार से और इतना आपको उस कैरेक्टर के अंदर बैठा के एक्शन कहते हैं कि आपको परफॉर्मेंस ईजी हो जाती है सो he's that good with his work. Okay. And of course, you are playing intense character back to back. So, has that affected you personally as well? It really affects. It really affects. And पता है एक छोटी सी बुरी बात ये है एक्टर के लाइफ में ये हो जाती है कि जब हम शो शुरू करते हैं तो उससे पहले डायरेक्टर्स या राइटर्स या वर्कशॉप ट्रेनर सारे लोग आपके पास आएंगे आपको कैरेक्टर के अंदर उतारने के लिए बट जब कंप्लीट होने के बाद आपको कोई कैरेक्टर से बाहर लाने के लिए कोई एक भी वर्कशॉप नहीं होता देन इट इज ओके विशाल यू हैव डन अ ग्रेट जॉब सो दैट इज समथिंग आई थिंक कि एक ये चेंज भी आना चाहिए जब आप इंडस्ट्री में बहुत ऐसे कुछ किरदार करते हैं विच इज नॉट वेरी लाइट विच इज सो इंटेंस तो उसके बाद आई थिंक 2 to 3 क्लास आपको बैठ के समझाना चाहिए या ऐसे कोई ट्रेनिंग होनी चाहिए जहाँ पे आप बैक टू विशाल हो जाओ एटलीस्ट फॉर सम टाइम बिकॉज जब हम आप इतने सारे इंटेंस सीन करते हैं आई विल टेल यू वन एग्जांपल आल्सो एक सीन है जहाँ पे मेरी बहन शो में इन ह्यूमन मुझे मार रही है मेरी कुछ गलती पे और मैं माफी मांग रहा हूँ तो शी इज हिटिंग मी हार्ड वो कंप्लीट होने के बाद भी शी वॉज सो इन टू द सीन कि कंप्लीट होने के बाद भी वो मुझे मार रही है और वो कंप्लीट होने के बाद भी मुझे गालियां दे रही है एंड आई वाज लाइक कट बोलने के बाद मैंने बोला अब शांत अब हो गया है सीन हो गया है तो ये चीजें हो जाती है देन सारे लोग जमा हो गए इवन मोजेस सर स्टार्टेड क्राइंग क्योंकि वो इतना इंटेंस सीन था तो ऐसी चीजें होती है तो आपका प्रोसेस क्या है अनवाइंड करने का अब तक तो कोई प्रोसेस था नहीं जैसे डे बाय डे हम अपने दूसरे यूजुअल काम में हम लग जाते हैं मैं पर्सनली मुझे रनिंग करना बहुत पसंद है या एटलीस्ट रोड पे ओपन चल के वॉक करना बहुत पसंद है
मुझे अपने फ्रेंड्स के साथ घूमना, बातचीत करना, मुझे म्यूजिक बहुत पसंद है और मैं गुजराती फोक बहुत सुनता हूँ, तो जो पर्सनली मुझे मेरी सोल को सेटिस्फाई करता है ऐसी सारी चीजें मैं करना शुरू कर देता हूँ. आई गो फॉर रन, आई लिसन टू म्यूजिक, गुजराती फोक अलॉट, और अपने घर के माहौल में अपने लोगों से बातचीत करना, उन लोगों से बातचीत करना जो सिर्फ मुझे एज विशाल जानते हैं, जो मेरे साथ तब से कनेक्टेड है जब से मैं एक्टर नहीं था, तो उनसे बात करने के बाद आई कम बैक टू नॉर्मल. ओके, सो द सीरीज ह्यूमन डील्स विद द ह्यूमन ट्रायल्स दैट गोज ऑन बिफोर ब्रिंगिंग आउट द न्यू ड्रग. सो डिड यू नो दैट वेल अबाउट द सब्जेक्ट बिफोर यू सेड यस टू द प्रोजेक्ट, एंड वेर यू एबल टू मीट द विक्टिम्स योरसेल्फ? No, I didn't meet any of them, but I saw some clippings, I saw some videos on internet, and I didn't know about human trials. I just knew that ki animals pe trial hote hai, aur I think usi ke baad vaccines wagera aati hogi, because main itna zyada aware bhi nahi hu medical line ke bare mein. I don't know ki wo kaise work karta hai, kya kya strategy hoti hai. मुझे इस शो के बारे में जानने के बाद ही ये चीज पता चला कि ह्यूमंस पे भी ट्रायल्स होते हैं. और एक चीज मैं हमेशा हर इंटरव्यूज में मैंने कही है और यहाँ पे भी मैं कहना चाहूंगा कि कुछ लोग है ऐसे एक सिटी में जहाँ पे उन्होंने 700 रुपीज के लिए, 800 रुपीज के लिए अपनी बॉडी को दाव पे लगा दिया, और उन्हें ये बात के बारे में जानकारी भी नहीं थी कि वो जो ड्रग ट्रायल कर रहे हैं वो शायद उनकी जान भी ले सकती है, और उन्हें उस बारे में नॉलेज भी नहीं है. शायद ये मेडिकल डिपार्टमेंट का एक पार्ट होगा ही कि ह्यूमन ट्रायल करेंगे तभी ही सारी चीजें बाहर आ सकती है, शायद ये हो जो जिसके बारे में मुझे शायद कम जानकारी है. बट अगर ऐसी चीजें हो तो भी उसमें प्रॉपर ट्रीटमेंट और प्रॉपर गाइडेंस के साथ, लोगों की निगरानी में, ये सारी एक्सपीरियंस डॉक्टर्स के निगरानी में ये सारी चीजें होनी चाहिए और ऐसे नहीं होनी चाहिए. दिस इज व्हाट आई पर्सनली फील. Okay, so I mean, you were earlier mentioning that one of the reasons why you said yes to the project was also because it has Miss Kirti and Shefali in it. So how was the experience working with them? Were you feeling intimidated by them, or how was it? I didn't tell you this, na? So when I saw Shefali ma'am for the very first time, she was busy doing something with, I mean, someone in the office, and I just came out of washroom and I just wanted to meet her. I just wanted to tell her that, ma'am, you are so great and I love your performance in everything you do. But I didn't tell her anything. I don't know why. I didn't get that. courage to, I mean, meet her from my side as a directly जाके मैं कैसे मिलूं. और सेट पर जब मेरा फर्स्ट सीन शूट हो रहा था तो विपुल सर वॉज देयर, ही टोल्ड मी कि शेफाली मैम आपकी बहुत तारीफ कर रही थी, शी वॉज प्रेजिंग यू. बोला क्या सच में? उन्होंने कहा विपुल सर सेट कि यस यस. और देन वॉट हैपेंड, मेरा उनके साथ ही सीन होने वाला था, तो विपुल सर सेट विशाल वेट फॉर हर, शी विल कम एंड शी विल टेल यू ओनली. मैंने कहा ओके नो वरीज, मैं बैठता हूँ. और वो सीन भी मेरा इंटेंस ही था, बहुत इमोशनल सीन था, तो मैं अपने अपने जोन में था, अपने जोन में था. और देखा मैंने सडनली मैम आए और मुझे देख के ही उन्होंने मेरी तारीफ करना शुरू कर दिया कि विशाल यू हैव डन ग्रेट जॉब, विशाल यू आर सो टैलेंटेड, दिस दैट. मुझे इतनी सारी तारीफों के साथ ऐसा मुझे तारीफों के फूल बरसा दिया मुझ पर कि मैं बहुत रिलैक्स हो गया और बहुत कॉन्फिडेंट फील करने लगा मैं अपने आप में. तो उनके साथ इंटिमिडेटिंग फीलिंग शायद आ जाती है अगर वो मेरे साथ ऐसा ट्रीट नहीं करते, बट शी मेड मी फील सो कंफर्टेबल कि मुझे ऐसा मौका ही नहीं आया. कीर्ति उनके साथ मुझे थोड़ा डर लगता था क्योंकि उनका इंग्लिश इतना फर्राट है इतना फ्लुएंट इंग्लिश है उनका, मैंने सीरीज में देखा था कि मुझे लगा ये इंग्लिश में कुछ ऐसा ना बोल दे कि मुझे समझ में ही ना आए और मैं क्या बात करूं मुझे पता ना चले. तो दिस was, I mean, but after few days working with her, I mean, she's very chill, aisa cool hai, bahut cool hai wo bhi. Okay. So easy ho gaya. Yeah, okay. So the Humans trailer is out, aur dekh ke aise lagta hai bahut intense and gripping story hai, and it from the trailer it looks like it focuses more on the dark side of all these human trials that happens in the country. But if you look at it, that is also an important part of the process to bring out a new drug. So wo and it is very so how has the series explored that part? Because
वो फाइन बैलेंस बनाए रखना भी इज वेरी डिफिकल्ट. एंड कंसिडरिंग कि हमारे कंट्री में उतनी मेडिकल थ्रिलर्स मेडिकल ड्रामा नहीं बनती अनलाइक इन द वेस्ट वेयर वी हैव ग्रेस एनाटॉमी ईआर गुड डॉक्टर व्हिच आल्सो शोस अ गुड पार्ट ऑफ द प्रोफेशन. सो हाउ डू यू थिंक द सीरीज हैज एड्रेस्ड दैट एंड ड्रॉन अ फाइन मेंटेन दैट फाइन लाइन बिटवीन एक्चुअली being an actor I am not part of those things because it's more of makers thing I think writer Vipul sir ko bhi is bare mein I think film banani thi unhe uske baad wo Moses sir se mile and then he thought ki this subject is so vast and it has to be explained in detail so they thought ki yahan pe medical drama humne I think you said it correct ki medical drama pe bahut zyada film hai या बहुत सीरीज बनी नहीं है इंडिया में बट आई डोंट नो कि हाउ टू मेक दैट बैलेंस बिकॉज आई जस्ट वर्क फ्रॉम दिस पॉइंट ऑफ व्यू कि मैं जहाँ पे एक्टर हूँ आई एम मोर ऑफ अ परफॉर्मर देन अ थिंकर मैं उतना ज्यादा सोच के कि इसका फाइन लाइन कैसे बैलेंस करूँ दैट इज नॉट इवन पार्ट ऑफ माई जॉब सो आई थिंक दिस क्वेश्चन शुड बी आस्क्ड टू विपुल सर एंड ऑल द मेकर्स एंड राइटर्स आई थिंक सो So you think the series has been able to maintain that? What are you? I have not seen it yet because I yeah, just know more okay. of. No, I have not seen it yet. जिन्होंने देखी, I think देखने के बाद शायद मैं आपको कुछ इस बारे में comment कर सकूं. But personally, मैंने अपना जो character देखा, it has variation. It is not only about the dark side. It has positive sides also. यहाँ पे खुशी भी आपको देखने मिलेगी, आपको प्यार भी देखने मिलेगा. Dose of thriller, so dose of happiness bhi milega aapko. Okay. So yes. You have worked in different mediums. Aapne pehle start TV se kiya, then film, and now OTT. So what difference do you see in the formats while working on them? Which one do you find it most challenging? Everything has different kind of challenges. Every medium has different kind of challenges. In television, you have to shoot every day. You are shooting sometimes more than 12 hours also to give telecast every day. In films, you get your script, I mean, before 2 to 3 months and you get a lot of time for preparation. So that is one plus point also. But you just have 2 hours to explain the whole story. So that becomes difficult for an actor, for directors, for writers also. And in series, you have a lot of time, but for 10 episodes, you have to maintain your character. So that also becomes difficult. And there is one thing called cinematic liberty. So there is, I think I have created this word, cinematic limitation. Because I shot the first scene that was from episode 9. तो मैंने 10 एपिसोड की सीरीज में डायरेक्टली जंप किया 9th एपिसोड में और शुरू वहां से किया तो आई डोंट नो कि मैं इसके पहले क्या परफॉर्म करने वाला हूँ तो ये एक लिमिट पर बिकॉज वी हैव लिमिटेशन हमारे भी कुछ लिमिटेशन है मेकर्स के साइड से कि हम ये शूट फिलहाल फर्स्ट एपिसोड से नहीं कर सकते लोकेशन इशू होते हैं बजट इशू होता है बाकी बहुत सारी चीजें ऐसी है जो आपको काम करने से लिमिट कर सकती है तो इन सारी चीजों को ध्यान में रख के हर एक प्लेटफॉर्म के अलग फायदे हैं, हर एक प्लेटफॉर्म के अलग लिमिटेशन है अलग कॉन्सेप्ट है थीम अलग है रीजंस अलग है तो एक चीज को मोस्ट डिफिकल्ट कहना या एक चीज को मोस्ट इजी कहना आई डोंट थिंक सो बट मैंने टेलीविजन किया है तो आई थिंक मुझे सारी स्कूलिंग मिल गई तो मुझे तो अब आई थिंक ये सारी चीजें ईजी लगती है उन सारे के कंपेयर में